शोरूम आके मेरे बाइक है, मतलब सेम कैटेगरी का बाइक है, रेड कलर का। एक्सीडेंट हो गया, हेडलाइट उड़ गया। हेडलाइट उड़ी किसे? स्पॉट डेट। सामने का हेडलाइट चेंज करना पड़ेगा, शायद टूट गया शायद। पता नहीं तीन दिनों से क्या कर रहा है मेरे बाइक के साथ। एक दिन का काम है और 3 दिन लगा दिया। सविकदा, क्या हाल देखना पड़ा आज के दिन के। देखो सर्विस सेंटर ही बंद हो गया, हम लोग घर ही नहीं जा पाए। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। तो बाइक का जो प्रॉब्लम था, जो लावा मैंने घूम के आया था, उससे पहले मेरा बाइक का प्रॉब्लम था। मैंने बाइक का प्रॉब्लम अभी सॉल्व नहीं किया। तो आज बहुत दिनों बाद मेरे को कॉल किया गया है कि आपका बाइक का जो सब पार्ट है वो आ चुका है, आप गाड़ी लेके आइए, मैं आपका गाड़ी ठीक कर दूँगा। तो फिर चलते हैं, ज़्यादा देर नहीं करते हैं ना। अभी तो फ़िलहाल मौसम ठीक ठाक है, क्योंकि बाहर बहुत ही ज़्यादा धूप खिल रहा है। इसलिए अभी टाइम जो हो रहा है, कितना टाइम हो रहा है फ़िलहाल, अभी 12 बज चुके हैं। 12 बज चुके हैं। बहुत ही एकदम सूरज ऊपर होगा, एकदम एकदम बहुत ही गर्मी बाहर। और हाल ही फिलहाल में मैं कोलकाता गया था, तो इसीलिए रेगुलर वीडियो में अपलोड नहीं कर पाया, थोड़ा डिले हो गया इसीलिए। तो उसके लिए माफ़ कर देना। मैं कोशिश करूँगा कि आगे जाके मैं वीडियो बहुत जल्दी जल्दी लेके आऊँ, है ना। तो सीधा अभी राइट पे मिलते हैं, वरना बहुत देर हो जाएगा। चलो आज थोड़ा अलग साइड से जाएंगे, टाउन साइड से जाएंगे। हाई रोड में भगाने में मज़ा तो आता है, लेकिन इधर थोड़ा कुछ काम है, तो इसीलिए इधर से चलते हैं। और धूप देख लो भाई, और मौसम, बादल क्या लग रहे हैं यार। और बाइक का जो प्रॉब्लम है, क्या बता देता हूँ फिर से। और कुछ साउंड आ रहा है इंजन से, बहुत ही नॉइज़ कर रहा है, तो बहुत ज़्यादा हो रहा है फिलहाल अभी। तो पहले उतना ज़्यादा नहीं हो रहा था, तो अभी बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, पता नहीं क्यों। तो 1 महीने पहले ऑर्डर किया था, आज तो नहीं हो पाएगा मेरे को। जिस दिन मैंने ऑर्डर किया था उसी दिन ही मेरे को बोला था कि आज नहीं होगा, एक दिन रखना पड़ेगा। देखते हैं क्या होता है। तो जो पार्ट मैंने ऑर्डर किया है बाइक का, जिसकी वजह से साउंड आ रहा है ना, वो तो सब कुछ क्लेम हो जाएगा, क्योंकि वारंटी में सब कुछ क्लेम हो जाता है ना। तो कुछ पैसे लग सकते, कुछ ज़्यादा नहीं। मैं अपडेट आप लोग को कर दूंगा कितना पैसा एक्स्ट्रा लगेगा, है ना। और क्या क्या पार्ट मैंने ऑर्डर किया है वो मैं तो आप लोग को बता दिया है पिछले वाली वीडियो में। और उधर देख लो मौसम एकदम लाजवाब। नहीं, बाइक की प्रॉब्लम की वजह से थोड़ा ढीला करना पड़ रहा है। बाइक को पहले ठीक करा दें, उसके बाद चलेंगे एकदम मस्त, क्योंकि बहुत ज़्यादा लाउड साउंड कर रहा है। हालांकि हेलमेट के अंदर सुनाई नहीं देता, और जब मैं हेलमेट मतलब नहीं पहन के चलाता हूँ ना, तब बहुत ही ज़्यादा ज़ोर से साउंड करता है जब मैं थ्रॉटल देता हूँ। क्या गर्मी लग रही है यार। आह, जो विंड बह रहा है हवा, वो भी गर्मी गर्मी भाव फैल रहा है भाई। बाइक चला रहा हूँ फिर भी गर्मी लग रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी है यार आज के टाइम में। हालांकि 2-3 दिन पहले बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रहा था, बहुत ही ज़्यादा, इतना बारिश कि क्या ही बताऊँ। तो अभी फिलहाल मौसम खुल गया है। मेरा किस्मत देख लो, मेरा किस्मत कुछ ऐसा ही है। अभी आसमान एकदम क्लीन हो गया है, साफ़ हो गया है एकदम। अभी घूमने का टाइम है, तो अभी मेरा बाइक ठीक करने की बारी आ गई। चलो हमारा शोरूम तो आ गया। अरे कीजिए, शोरूम आके मेरे बाइक है, मतलब सेम कैटेगरी का बाइक है, रेड कलर का। एक्सीडेंट हो गया, हेडलाइट उड़ गया। हेडलाइट उड़ी किसे? स्पॉट डेट। हाँ भाई साहब, फिर हालत तो बिल्कुल भी ख़राब। सामने का हेडलाइट चेंज करना पड़ेगा, शायद टूट गया शायद। इस बाइक में बस यही मेरे को बहुत अच्छा लगता है, गोल्डन कलर का, करो सही है। नया नया गाड़ी है यार, कोई नहीं, अपना बाइक ही सही है। तो भाई एंट्री हो गई। बाइक एक दिन के लिए रखना पड़ेगा, जो मैंने बोला गया था मेरे को। और जो अंकल दिखता है वो है, अभी थोड़ा
टाइम है लंच टाइम है, तो इसे लंच कर रहा है। तो बाइक थोड़ा रख के जाना पड़ेगा आज, तो आज तो नहीं हो पाएगा। कह रहा है परसों देगा, मतलब बुधवार, आज सोमवार है। चलो कोई ना। तो हमारा जो बाइक है शोरूम में दे दिए, और फिलहाल रैपिडो का इंतज़ार कर रहे हैं। रैपिडो से जाएंगे बाइक से। तो फिलहाल ये यहाँ शोरूम जो मैंने बाइक दे दिया, कह रहा है परसों आना। देखते हैं। अंकल ने कहा परसों तक आप वेट करो, मैं आपको मैं कॉल कर दूँगा। तो देखते हैं क्या होता है। तो मेरा बाइक में और एक इशू आ रहा था कि कभी कभी ना गियर चेंज करने के टाइम में थोड़ी देर बाद साउंड होता है नीचे, पता नहीं क्यों। तो भी मैंने बताया, तो देखते हैं क्या होता है। तो परसों आएंगे, तो वो वीडियो यही भाई डाल देंगे, ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे वीडियो, है ना। तो 2 दिन के लिए वेट करना पड़ेगा। बहुत ही ढीला हो गया मेरा बाइक ट्रिप। चलो, मौसम भी बहुत सही है, बहुत ज़्यादा धूप खिल रहा था अभी। तो आज है तीसरा दिन जो अपना मैं बाइक जो है हो गया है कंप्लीट। तो चलते हैं शोरूम पर। तो मैंने एक रैपिडो बुक किया है, देख लो हिमालय लेके आया है। तो मेरा दोस्त है जिसका हिमालयन 450 है, सही है। तो अभी चलते हैं, दोस्त का हिमालयन बाइक है, बहुत बार चला चुका हूँ, आगे चला कर देखा था आप लोगों का ना। मेरे को लेना चाहिए था ये बाइक भाई ऑफ रोडिंग के लिए। मैं हर वक्त पहाड़ों में घूमता हूँ, मेरे को ये लेना चाहिए था। मेरा प्लानिंग भी था हिमालयन 450 लेने का, लेकिन बजट नहीं था। ये बाइक भाई ऑफ रोडिंग के लिए बहुत ही सही है, देख लो कुछ भी दिक्कत नहीं आ रही कि मैं टूटे फूटे रोड से जा रहा हूँ, महसूस ही नहीं हो रहा। तो ऐसे ही बाइक है। इस बाइक को लेके एक दिन मैं पहाड़ में जाऊँगा भाई। लो जी, हम चले अपने शुरू, पूरे 3 दिन बाद आ रहे हैं। पता नहीं 3 दिनों से क्या कर रहा है मेरे बाइक के साथ। एक दिन का काम है और 3 दिन लगा दिया। तो फाइनली हम जो शोरूम आ गए, और शोरूम के अंदर मेरा बाइक है। तो देखते क्या हाल चाल है ना। तो ये मेरा सामने जो पहले बार जा रहा था, इसका बाइक का हेडलाइट नहीं था, ठीक कर दिया। फिलहाल 9780 जलपाईगुड़ी का बाइक है। सविकदा क्या हाल देखना पड़ा आज के दिन के। देखो सर्विस सेंटर ही बंद हो गया, हम लोग घर ही नहीं जा पाए। वही देख रहे हो, सर्विस सेंटर ही बंद हो गया। अभी मैं निकल रहा हूँ, बारिश अभी भी कम, मतलब कम नहीं हुआ, मतलब गलती जगह फंस गए भाई। सर्विस सेंटर बंद हो गया, सारी शटर पे डाउन कर दिया। अब मेरे वजह से अभी वो लोग शटर खुल रहे हैं, मैं निकल पाऊँ। अभी बज रहे 7 बज चुके हैं भाई रात के। बारिश अभी भी गिर रही है, कोई बात ना, जा तो सकते हैं, लेकिन चल जाते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्या ही बारिश गिर रही है भाई, बहुत ही ज़्यादा गिर रहा है। आज का दिन ही बेकार गया भाई। बाइक थोड़ा कंप्लीट हो चुका है, एकदम कुछ भी नॉइस नहीं है, जो साउंड था सब क्लियर हो चुका है। तो आपसे सीधा घर पे जाके मिलते हैं, क्योंकि इस बारिश में एक्शन कैमरा को दिक्कत आ जाएगा। तो पूरे 4-5 घंटों से इतना ज़्यादा बारिश हो रहा था, इतना ज़्यादा बारिश हो रहा था, क्या ही बताऊँ। मैं यहाँ पर जाके फंस ही गया। मैं पूरे 4 घंटे से शोरूम के अंदर रहा भाई, 4 घंटे से। शोरूम बंद हो गया, फिर मैं बाहर निकला। और जो मेरा बिल आया, जो मेरा बिल का जो पेपर है वो भी भीग गया। मैं आपको दिखाता हूँ, देखो पूरा भीग गया था थोड़ा थोड़ा सा, तो मैंने सुखाने के लिए रख दिया, तो फिलहाल ये सूख गया है। और बिल जो हमारा आया कितना 1200 रुपये आया कुछ, 1200 रुपये आया। मैं आपको बिल दिखा देता हूँ। तो हमारा जो बिल है, जो कुछ मैंने पार्ट ऑर्डर किया था, वो कुछ भी नहीं, मतलब वारंटी में सब क्लियर हो गया, कुछ एक भी पैसा नहीं देना पड़ा। जो गैस किट है उसका सिर्फ चार्ज लिया, एक था 460 का, एक था 150 का। और मोबिल थोड़ा सा लगा था, तो उसके लिए थोड़ा मोबिल लिया मैंने, जो कि 702 रुपये का पड़ा। तो सब मिलके 1267 रुपीज़ मेरे को पड़ा। तो यही था जो मेरा
बाइक का जो बिल आया था बहुत ही सही है। मतलब अभी जो बाइक है एकदम क्लियर चल रहा है, एकदम जो पहले जब नया नया बाइक लिया था उसके जैसा चल रहा है, एकदम क्लियर, कोई भी साउंड नहीं, कुछ भी नहीं। थोड़ा वाइब्रेशन साउंड है जो कि होता ही है सब बाइक में, थोड़ा थोड़ा सा है ना, वो पहले से ही था। तो अभी एकदम क्लियर हो गया। और मैं जल्दी में रिव्यू वीडियो लेके आऊँगा, जो मेरा बाइक का ओनरशिप रिव्यू जो है बहुत जल्दी वो भी लेके आऊँगा, क्योंकि बाइक में बहुत ही कुछ डिफ़ॉल्ट है, मैं आपके साथ जो शेयर करना चाहता हूँ। तो ये था इस वीडियो में। सी यू सून इन द नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।